चारों साइड से पहाड़, हरी भरी वादियां, झरने, ये कोई स्वर्ग से कम भी नहीं है दोस्तों। और ये हमारा प्यारा सा रोहतास। अगर आपको जब भी जाना है रोहतास तो वहाँ पे वाटरफॉल जरूर घूमिएगा। नेचर के गोद में समाया हुआ ये शहर है और बहुत ही यहाँ पे प्राचीन मंदिरें भी हैं। तो अगर आप रोहतास जाते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो को नीचे टैप कीजिए और इसका लॉन्ग वीडियो देखिए।